बिल्ली और उसके बच्चे बाग में मजे से खेल रहे थे कि इतने में एक बच्चे को भूख लगने लगी। अम्मी, मुझे भूख लग रही है, कुछ खाने को दे ना। बेटा, यहाँ कुछ भी नहीं है। अच्छा, मैं कुछ इंतजाम करती हूँ। आप लोग इस दरख्त के पास रहना। कोई अजनबी यानी जिसे आप जानते ना हो बुलाए या कुछ खाने को दे तो नहीं लेना। ये कहकर बिल्ली खाना लेने चली गई। ये सब कुछ एक लोमड़ी भी देख रही थी। लोमड़ी ने सोचा कि बिल्ली के बच्चों को खाने में बड़ा मजा आएगा। थोड़ी देर के बाद लोमड़ी बिल्ली के बच्चों के पास आई और उन्हें धोखा देने के लिए झूठ बोलने लगी। बच्चों, आपकी अम्मी ने मुझे आपको लेने भेजा है। अच्छा, मगर अम्मी कहाँ है? वो आ रही है। आप मेरे साथ चलो। सामने ही मेरा घर है जिसमें आपका खाना